लगातार हो रही सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, एलर्जी से होने वाली खांसी, गले में खराश या श्वास नलिका में सूजन अगर आपको कम नहीं हो रहे हैं तो आप पंकज कस्तूरी का क्योर कॉफ कफ सिरप ले सकते हैं। यह सिरप अल्कोहल फ्री होता है और इसे लेने से नींद आना जैसे सिम्टम्स नहीं होते। क्योर कॉफ कफ सिरप में अडुळसा के साथ और भी कई आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां होती हैं जो आपके सामान्य जुकाम, खांसी और बलगम को कम करती हैं। एक चम्मच 3 से 4 बार आप इसे ले सकते हैं। बच्चों में आधा चम्मच 2 से 3 बार इस्तेमाल कर सकते हैं।